أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جو سچی بات ہے وہ برملا کرتے رہیں گے ہم جو سچی بات ہے وہ برملا کرتے رہیں گے ہم سزا دیتے رہو تم یہ خطا کرتے رہیں گے ہم ہمیشہ حق سے باطل کو جدا کرتے رہیں گے ہم یہ حق اہل حق کا حق ادا کرتے رہیں گے ہم نبوت تخت ان کا خاتمیت تاج ہے ان کا نبوت تخت ان کا خاتمیت تاج ہے ان کا یوں ہی تعریف شاہ دو سرا کرتے رہیں گے ہم اور رسول اللہ ہم کو جان سے پیارے ہیں نہ دانو رسول اللہ ہم کو جان سے پیارے ہیں نہ دانو رسول اللہ پر جان فدا کرتے رہیں گے ہم بجز اسلام ہر آئین نامنظور ہے ہم کو بجز اسلام ہر آئین نامنظور ہے ہم کو صبح ہے منہ میں جب تک یہ صدا کرتے رہیں گے ہم جئیں اسلام کی خاطر مریں اسلام کی خاطر جئیں اسلام کی خاطر مریں اسلام کی خاطر امین اللہ سے یہ التجا کرتے رہیں گے ہم تمام دیکھنے سننے والوں کو بندہ ناچیز محمد احمد رضا کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین گرامی، جیسا کہ تھم نیل اور ٹائٹل سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آج کا ہمارا جو پروگرام ہے اس کا موضوع ہے قادیانی اور غامدی مشترکہ عقائد، مشترکہ اہداف۔ اس موضوع پر ہم نے پروگرام کرنا ہے، اور پروگرام آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے درخواست، اس پروگرام کے لنک کو اگر ابھی تک آپ نے شیئر نہیں کیا تو برائے مہربانی اپنے کانٹیکٹس اور سوشل میڈیا کے دیگر ذرائع سے اسے شیئر کر دیں تاکہ لوگ اس میں شامل ہو کر اسے مستفید ہو سکیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے ختم نبوت فورم کے آفیشیل واٹس ایپ گروپس ہو رہے ہیں 03241145131 اس واٹس ایپ پہ اپنا نام اور اپنے شہر کا نام میسج کر دیں، آپ کو ختم نبوت فورم کے آفیشیل واٹس ایپ گروپس میں ایڈ کر لیا جائے گا۔ پھر رد قادیانیت، رد مرزائیت، جوید غامدی کا رد، انجینئر مرزا جونیئر کا رد اور دیگر فتنوں کے رد سے متعلق آپ کو مٹیریل وہاں پہ ملتا رہے گا۔ ہمارے پروگرام کے شیڈیول وہاں پہ شیئر کر دیے جاتے ہیں، وہ بھی آپ کو وہاں پر مل جائیں گے۔ تو بلا تاخیر پروگرام کے اہم حصے کی طرف بڑھتے ہیں، اور شیڈیول پہ لگا تھا تاخیر کا شکار ہو رہا تھا تو اس کے اہم حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلے میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ لائیو کال کرنے کا لنک میں نے پن کیا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ میں دوبارہ پھر شیئر کرنے لگا ہوں، اگر کسی ساتھی نے شامل ہونا ہو ابھی وہ لائیو کال میں شامل ہو جائیں، تو اگر تو ہم مناسب سمجھیں گے کہ ساتھ ساتھ کالز لی جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ انشاءاللہ اینڈ پہ آپ تمام کی کالز کو لیا جائے گا، آپ کی آرا ہوگا۔ سامعین گرامی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے کہ قادیانی و غامدی مشترکہ افکار اور اہداف، ان کے جو سیم اور کومن گولز اور ٹارگٹس ہیں ان پر ہم نے آج بات کرنی ہے۔ تو دوستو، قدیم دور سے آج تک بہت سے لوگ آئے جنہوں نے اسلام کے نام پر اپنے ذاتی افکار و خیالات، اپنے مضمومہ نظریات اور خود ساختہ تصورات کو اسلام کے نام پر پیش کیا تاکہ سادہ لوگ، مسلمان جو سادہ لوگ طبقہ ہے، ان میں ان کی پذیرائی ہو سکے۔ یہ الہادی فتنہ اعتزال و استشراق سے ہوتا ہوا آج بھی موجود ہے، جس کے آپ کو سوشل میڈیا پہ مختلف وکیل اور ترجمان ملیں گے، جن میں سر فہرست جوید غامدی، انجینئر مرزا محمد علی جونیئر جیسے لوگ ہیں جو ہر اسلامی پس منظر میں اپنے مخصوص تصورات کو پیش کرتے ہیں۔
वो कुरान करीम की किरात का इनकार हो या अफसूस तसव्वुर सुन्नत के नाम पर अहादीस शरीफा का इनकार हो या इजमा इज्तिहाद का मखसूस तसव्वुर हो या अतमाम हुज्जत के नाम पर इस्लाम के आलमी और दायमी पैगाम अहद नबूवत और जजीरा अदब अरब तक महदूद करने की साजिश हो, ऐसे अफकार नत हों जो कादियानियत और परवेजियत से हम आहंग हों। तो बहरहाल आज का जो हमारा प्रोग्राम है कादियानी गांधी मुश्तरका अफकार अहदाफ, इस पर प्रोग्राम कर रहे जो चल रहा है, इस पर इंशाल्लाह हम आपको तमाम हवालात पेश करेंगे दलाइल के साथ। तो सामने गिरामी, इस्लाम की निशात सानिया रुकावट डालने के लिए कुफर के खिलाफ मुसलमानों के जज्बा जिहाद को मिटाने के लिए, मुसलमानों पर मगरिब के फिक्री शिकंजे को कसने के लिए, मुसलमानों पर जोग्राफियाई तसल्लुत को कायम रखने के लिए, मुसलमानों की वहदत को पारा पारा करने के लिए इस्तेमार ने गुलाम कादियानी मिर्जा कादियानी को खड़ा किया और उसके फितने की आबियारी की जो ताहाल जारी है। और जावेद गांधी भी उसी एजेंडे को एक नए लिबादे में पेश करके एजेंडे की तकमील कर रहे हैं जिसकी आज यहाँ हम आपको प्रोग्राम में दिखाएंगे। कादियानी गांधी मुश्तरका अहदाफ और मकासद पर अगर नजर डाली जाए तो चंद मुश्तरका अहदाफ और मकासद और ऐसे मामलात हैं जो कादियानियों के और गांधी फिरके के गांधी टोले के मुश्तरका हैं। यासिन जट साहब आए हैं, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आपसे गुजारिश है कि यहाँ पे आप मौजूद रहे, इंशाल्लाह भी थोड़ी देर में आपसे इंशाल्लाह आपको कॉल पे बोलने का मौका दिया जाएगा। बहरहाल जो मुश्तरका कादियानी गांधी अकायद है, इनके मुश्तरका अहदाफ है, मकासद है, उनमें सबसे पहली बात यह है कि इस्लाम की निशात सानिया के हवाले से क़यामत से कबल ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल और हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर को अहम हैसियत हासिल है। गुलाम कादियानी और जावेद गांधी इन दोनों के इनकार पर मुतफ़िक है। इसी तरह तारीख़ इस्लाम गवाह है कि अपनी सरजमीन के तहफ़्फ़ुज़ और इस्लाम की नशरोशात तरवीजोशात में अहमियत हासिल रही और कुफर की दुनिया मुसलमानों के इसी जज्बा जिहाद से खाइफ रही। इसमें दो राय नहीं कि बरतानवी इस्तेमार ने गुलाम कादियानी के जरिए जज्बा जिहाद पर जरब लगाने की नाकाम कोशिश की और अब जावेद गांधी भी उसी मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। इसी तरह मजे जिस्मानी जो कि मेरे आका अलैहिस्सलाम को उसका इनकार कि मिराज जिस्मानी का इनकार ने इसके दावे नबुवत को मिर्जा कादियानी के दावे नबुवत को तसव्वुफ की ओट में छुपाने की कोशिश और एक्ट 1974 का कानून नमूसे रिसालत जो है उसकी शिकों की मुखालफत में दोनों तबके कादियानी भी और गांधी भी एक ही पेज पर खड़े नजर आते हैं। अब अगर कादियानी और गांधी मुश्तरका अफकार की झलक दिखाई जाए, सरसरी जायजा लिया जाए, तो मैं आपके सामने दो ग्रोहों के मौकफ पेश करूंगा। पहले कादियानी मौकफ, दूसरा होगा गांधी मौकफ और दोनों में मुमासलत होगी। कादियानी कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, जावेद गांधी भी यही कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। मिर्जा कादियानी कहता है कि क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नाज़िल नहीं होंगे, जावेद गांधी भी यही कहता है कि क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नाजिल नहीं होंगे। मिर्जा कादियानी कहता है कि हज़रत मेहंदी अलैहिस्सलाम की बाबत तमाम अहादीस मौज़ू हैं, जावेद गांधी भी यही कहता है कि हज़रत मेहंदी अलैहिस्सलाम की बाबत जितनी अहादीस है तमाम की तमाम मौज़ू है। मिर्जा कादियानी कहता है क़यामत से पहले हज़रत मेहंदी अलैहिस्सलाम नहीं आएंगे, एज इट इज़ जावेद गांधी का भी यही अकीदा है कि क़यामत से पहले मेहंदी अलैहिस्सलाम ने नहीं आना। कादियानियों का अकीदा है कि अब गैर मुस्लिमों से शरी जिहाद ख़त्म हो गया है, जावेद गांधी का भी यही अकीदा है और उसके फॉलोअर्स का भी यही अकीदा है कि अब गैर मुस्लिमों से शरी जिहाद ख़त्म हो गया है। कादियानी भी
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्मानी मेराज के मुनकर हैं, नहीं मानते। जवेद गामी भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी मेराज को नहीं मानता। कादियानी भी पाकिस्तान के कानून 1974 का जो खत्म नबूत का कानून है उसे नहीं मानते। जवेद गामदी भी उसकी तरदीद करता है, 1974 के कानून को नहीं मानता। कादियानी तो हिने रिसालत से मुतलका नामूस रिसालत से मुतलका शिकों के मुखालिफ हैं जो हमारे कानून में मौजूद है। जवेद गामदी और उसके फॉलोअर भी तो हिने रिसालत से मुतलका और नामूस रिसालत से मुतलका जितनी शिकें हमारे कानून में हैं उनके मुखालिफ हैं। ये हमने सरसरी सी बात की और एक खुलासे के तौर पे बात की। इस पे सारी तफसीली गुफ्तगू हम अब करेंगे और इंशाल्लाह हर चीज़ की आपको दलील देंगे। सामने गिरामी, सबसे पहले जिस नुक्ते पे हम बात करने लगे हैं वो इनकार हयात ईसा अलैहिस्सलाम का मसला है। आपको पता है कि कादियानियों के और मुसलमानों के दरमियान एक ये बहुत बड़ी जंग है हयात वफात मसीह पर। कादियानियों का अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए, नाउज बिल्लाह उन्हें स्लीप दी गई, उन्हें कत्ल कर दिया गया। और मिर्ज़ा कादियानी ने तो अपनी किताबों में 5 जगह पे ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र गिनवाई है। सेम यही जवेद गामदी का भी अकीदा है। तो अब हवाला जात की तरफ चलेंगे। मिर्ज़ा का चंद मैं आपको तहरीरात बता देता हूँ और उसके बाद हवाला जात की तरफ चलेंगे। कादियानी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी लिखता है कि ये तो सच है कि मसीह अपने वतन गलील में जाके फोत हो गया। इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी लिखता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र यरूशलम में है और अब तक मौजूद है। इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी एक जगह पे लिखता है और तुम यकीनन समझो कि ईसा बिन मरियम फोत हो गया और श्रीनगर मोहल्ला खानिया में उसकी कब्र है। इन तमाम अपनी बातों पर हम हवाला जात देंगे। बिला तखीर मैं हवालों की तरफ चलूँगा और अब सारी गुफ्तगू जो आगे है ये तमहीदी बात कर ली। अगली सारी गुफ्तगू हमारी हवाला जात पर होगी। जैसा कि आपको बताया अभी जो मौजू कादियानियों के और गामदियों में मुश्तरक है वो है वफात मसीह। अब देख लें मिर्ज़ा कादियानी रूहानी खजाइन जिल्द 3 सफ़ा नंबर 353 पर लिखता है कि ये तो सच है कि मसीह अपने वतन में जाकर फोत हो गया। मसीह मतलब ईसा अलैहिस्सलाम। इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी अपनी एक तहरीर रूहानी खजाइन जिल्द 8 सफ़ा नंबर 299 मिर्ज़ा कादियानी लिखता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र बल्दा कुदस में है और अब तक मौजूद है। मतलब कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए। जैसा कि हमने आपको बताया था कि कादियानियों का बड़ा गंदा ये अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए। इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी अपने इसी अकीदे को मजीद जो है वो एक जगह पे लिखता है रूहानी खजाइन जिल्द 19 सफ़ा नंबर 12 मिर्ज़ा कादियानी लिखता है तुम यकीनन समझो कि ईसा बिन मरियम फोत हो गया और कश्मीर श्रीनगर मोहल्ला खान यार में इसकी कब्र है। अच्छा ये एक अलग बात है कि इस मौजू पर बहस की जाए कि कहाँ पे उनकी कब्र है और कहाँ पे नहीं, क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी ने तो 5 जगह पे उनकी कब्र गिना दी। अगर बिलफर्ज महाल मान लिया जाए कि ईसा फोत हो गए तो कादियानियों को मैं कहूँगा उल्लू के पठो, जो बंदा मरता है उसकी एक जगह पे कब्र होती है, 10 जगह पे कब्र नहीं होती। कैसा तुम लोगों का जाहिल नबी था, मुंह बोला नबी जिसे तुम नबी मानते हो, वो कितना उल्लू का पट्टा था। अगर उसके खुदा ने उसे इल्हाम कर दिया, उसके खुदा ये लाश ने उसे इल्हाम किया और उसके ऊपर टीची टीची रिश्ता जो उसका था वही लेके आया कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गया, तो उसने एग्जैक्ट लोकेशन भी ना बताई कि ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पे उनकी कब्र और कहाँ पे वो मदफून है, 5 जगह बता दी। चलो बिल फर्ज अगर मान लिया जाए कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए हैं तो किसी की कब्र एक जगह पे होती है, बाकी जो 4 जगह पे 4 लोकेशंस बताई हैं इसका मतलब है वो गलत है और मिर्ज़ा कादियानी झूठा है। चलें बहरहाल ये हमारा मौजू नहीं था गुफ्तगू का। असल हम जो कादियानी और गांधी अकायद में मुमासलत है वो हम दिखा रहे हैं और बता रहे हैं, और जो हमारे आज जिद्दत पसंद नौजवान तबका है जो गांधी की तरफ मायल हो रहा है उसके लिए जो है सवालिया निशान है कि खुदारा गौर व फिक्र करें, अपने ईमान की हिफाजत करें। ईमान बड़ी कीमती चीज़ है, ईमान की सलामती सबसे कीमती चीज़ है। कहीं ये ना हो कि आप हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन शफकत से जुदा हो जाएं, आप अलैहिस्सलाम के साय शिफात से आप जुदा हो जाएं।
बहरहाल ये था यहाँ तक कादियानी अकायद के जिसके अंदर वो ईसा अलैहिस्सलाम की वफात के कायल है। अब चलते हैं हम आगे, ये है इशराक। इशराक का जावेद गामदी का लिटरेचर है, उसका सफ़ा नंबर 45 है, ये आपको नज़र आ रहा है। जावेद गामदी लिखता है कि सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में जो कुछ कुरान मजीद सैयदना मसीह मैं कुरान मजीद से समझ सका हूँ वो ये है कि उनकी रूह कबज की गई, उसके फौरन बाद उनका जस्ते मुबारक उठा लिया गया था कि यहूदी उसकी बेहरमती ना कर सके। सेम यही चीज़ का कादियानी कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब दी गई, ईसा अलैहिस्सलाम की रूह कबज की गई, फिर ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उठा लिया। अब जावेद गामदी भी यही कह रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब दी गई और अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को फौत कर दिया। किस लिए फौत कर दिया? इसलिए फौत कर दिया कि यहूदी जो है ना ईसा अलैहिस्सलाम की तोहीन ना कर सके। अच्छा, बहरहाल ये तो था हयात ईसा के इनकार का अकीदा। अगला जो अकीदा जिसमें मुमासलत है वो है नज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम के। एक अकीदा ये है हमारा मुसलमानों का कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर जिंदा है। दूसरा अकीदा ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम क़ुर्बे क़यामत आसमान से नज़ूल फरमाएंगे, नाजिल होंगे। कादियानी ईसा अलैहिस्सलाम की हयात के भी मुनकिर है, जावेद गामदी वाले भी ईसा अलैहिस्सलाम की हयात के मुनकिर है। इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल के अकीदे के भी मुनकिर हैं जावेद गामदी वाले भी और कादियानी वाले भी। आए मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ और हवाले से बात करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मिर्ज़ा कादियानी ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल के बारे में क्या बकता है और जावेद गामदी क्या बकवास करता है। अच्छा, ये हमारे सामने रूहानी खजाइन जल्द 12 है, सफ़ा नंबर 243 है। मिर्ज़ा बहरहाल मिर्ज़ा कादियानी लिखता है कि पस मेरे सिवा दूसरे मसीह के लिए मेरे ज़माना के बाद कदम रखने की जगह नहीं। कहता कि जब मैं होके चला गया अब मेरे बाद कोई मसीह नहीं आ सकता। ऐ मुसलमानों, जो तुम कहते हो कि ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम नबी बनी इसराइल के जो नबी थे जिन्हें अल्लाह ने जिंदा आसमान पर उठा लिया, जो क़ुर्बे क़यामत नज़ूल फरमाएंगे, मिर्ज़ा कादियानी कहता है वो नहीं आ सकते मेरे कदम रखने के बाद इस दुनिया में, वो नहीं आ सकते। आए अब देखते हैं जावेद गामदी क्या बकता है। जावेद गामदी की किताब है मिज़ान, ये उसका नीचे सफ़ा नंबर 178 है। और जावेद गामदी लिखता है कि नज़ूल मसीह की रवायतों को अगरचे मुहद्दिसीन ने बिलअमूम कबूल किया है लेकिन कुरान मजीद की रोशनी में देखिए तो वो भी महल नज़र है। अव्वलन इसलिए कि मसीह अलैहिस्सलाम की शख्सियत कुरान मजीद में कई पहलुओं से ज़ेर बहस आई। उनकी दावत और शख्सियत पर कुरान ने जगह जगह तबसरा किया। रोज़े क़यामत की हलचल भी कुरान का ख़ास मौजू है। एक जलीलुल कदर पैगंबर के जिंदा आसमान से नाजिल हो जाने का वाकया कोई मामूली वाकया नहीं है, लेकिन मौका बयान के बावजूद इस वाकये की तरफ कोई अदना सा इशारा भी कुरान में किसी जगह मजकूर नहीं। इल्म और अकल इस खामोशी पर मुतमईन हो सकते हैं, इसे बावर करवाना आसान नहीं है। या जावेद गामदी ये कह रहा है कि नज़ूल मसीह ईसा अलैहिस्सलाम के नाजिल होने से मुतल्लिक जो अहादीस हैं, जो अहादीस हमें ईसा अलैहिस्सलाम के नाजिल होने से मुतल्लिक मिलती है, कहता है कि बिलमूम उन्हें मुहद्दिसीन ने कबूल तो किया है, उन्हें सही अहादीस में सही अहादीस का दर्जा तो दिया है, लेकिन कहता है ये कुरान से टकरा रही है। यार कैसा उल्लू का पट्ठा है जावेद गामदी, और पता नहीं कैसे उल्लू के पट्ठे वो लोग हैं जो इसे पता नहीं कितना बड़ा फिलासफर मानते हैं, जबकि कुरान पाक में अल्लाह ताला कह रहे हैं वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, कि ईसा अलैहिस्सलाम को न कत्ल किया गया न सलीब दी गई। और उल्लू के पट्ठो जो तुम लोग एतराज करते हो और तुम लोग बेवकूफ हो, तुम्हें तो कुरान की समझ नहीं आ रही, फिर कैसा जाहिल बंदा है जावेद गामदी। आगे लिखता है कि अव्वलन इसलिए कि मसीह अलैहिस्सलाम की शख्सियत कुरान मजीद में कई पहलुओं से ज़ेरे बहस आई। ठीक है कि ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत पर कुरान ने कई पहलुओं से कलाम किया, उनकी दावत के हवाले से, उनकी शख्सियत के हवाले से कुरान ने तबसरे किए। ठीक है, अब कहता है रोज़े क़यामत की हलचल भी कुरान का मौजू रही। ठीक है, अब वो कहना ये चाह रहा है कि कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर टॉपिक को कवर किया, कुरान खत्ता के क़यामत में क़यामत वाले दिन क्या होगा, व
वो भी कुरान पाक में मौजूद है, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तमाम चीजें मौजूद है, लेकिन कहते हैं ये चीज कहीं कुरान पाक में नहीं आई कि अल्लाह ताला ने एक जलीलुल कदर पैगंबर मतलब ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से नाजिल करना हो, इस वाक्य की तरफ मामूली सा भी इशारा नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने प्रोग्राम के शुरू में कुरान पाक की आयत पढ़ी थी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि कुल जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, और इसके बाद फरमाया व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरआन मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनीन व ला यज़ीदुस ज़ालिमीन इल्ला खसारा। कि ये जो उल्लू के पट्ठे हैं ना, उल्लू के पट्ठे, ये कुरान पढ़ते हैं और खसारे में जाते हैं। मोमिनीन पढ़ेंगे उनके लिए, मोमिनीन के लिए कुरान क्या है, हिदायत भी है, शिफा भी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहे हैं वनुनज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि हमने मोमिनीन के लिए जो कुरान नाजिल किया इसमें शिफा भी रहमत भी। वला यज़िदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, के ये काफिर जो पढ़ते हैं, ये खबीस और खन्नास लोग पढ़ते हैं, ये खसारे में जाते हैं। वही बात कि युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, हदायत भी इनसे पाएंगे और जो है गुमराह भी होंगे। अब ये जाहिल बंदा जब उलामा पर बकवास करेगा, सियाबा पर बकवास करेगा, औलियाल्लाह पर बकवास करेगा, तो फिर गुमराह ही होगा। अब गुमराह हो गया तो वो कुरान पाक का इनकार कर रहा है। इनका दावा ये है कि ये कुरान के मानने वाले हैं, अहदीस का इनकार करते हैं, मुनकर हदीस है। लेकिन हकीकतन दर हकीकत मुनकर हदीस भी मुनकर कुरान होता है। अब देख ले कुरान पाक में सराहतन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुबिहा लहू, इस नादान को, इस जाहिल को, इस बेवकूफ को, इसको उसी आयत का ही नहीं पता लग सका। और ये कह रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नहीं नाजिल होंगे, ये तो इसकी तरफ कुरान ने कहीं भी इशारा नहीं किया। अच्छा, बहरहाल दो चीजें हमारी कवर हो गई। तीसरी चीज जो है ज़हूर इमाम मेहंदी का इनकार। ये एक ऐसा मौजू है जिसमें कादियानी और गामदी दोनों ही एक ही पेज पर और एक ही स्टेज पर है। ज़हूर इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के इनकार पर कादियानियों का और गामदियों का सेम अकीदा है। ठीक है, ये एक कॉलर आए अली साहब, इन्हें भी लिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अगर आप साहिबान में जवेद गामदी का कोई फॉलोअर हो और जवेद गामदी की कोई वकालत करना चाहता हो और उसके इन अकायद का दिफा करना चाहता हो तो वो ज़रूर अनम्यूट करके बोले, वरना तो आप थोड़ी देर आराम फरमाइए, इंशाल्लाह आपको अभी बाद में बोलने का मौका दिया जाएगा। गुजारिश में ये कर रहा था कि इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का जो अकीदा है उस पर कादियानी भी और गामदी भी, ये जितने लंडे के लिबरल और सेकुलर लोग हैं ना, जिन्हें गोरे भी ठुड्डे मारते हैं और यहाँ से मुसलमानों में कोई कबूल नहीं करता, ये सेम एक स्टेज में है, एक पेज पे है। अब आए मैं आपको हवाला जात दिखाता हूँ कि मिर्ज़ा कादियानी इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के मुतल्लिक जो अहादीस है उन्हें मौजू करार देते हुए क्या क्या बकता है। अच्छा जी, उस पर चलते हैं। हाँ, अच्छा जी, ये देखे जी, रूहानी खजाइन है जिल्द नंबर 14 है, सफ़र नंबर 193 है। मिर्ज़ा कादियानी लिखता है, सच ये है कि बनी फातिमा से कोई महदी आने वाला नहीं और ऐसी तमाम हदीसें मौजू और बेअसल और बनावटी हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। यार ये कैसा उल्लू का पट्ठा था, ऐसे ही ढीले मुंह से अपनी गंदी नजस नापाक जुबान से मेरे आका अलैहिस्सलाम के अकवाल का अफ़आल का इनकार करता रहा, मेरे आका अलैहिस्सलाम की अहादीस का इनकार करता रहा। इसीलिए तो आका अलैहिस्सलाम ने पीर सैयद मेर अली शाह साहब बरेलवी गोलवी रहमतुल्लाह अलैह, जब वो मदीना शरीफ में जाके मुस्तकिल तौर पर वहाँ रहने का इरादा फरमा लिया तो आका अलैहिस्सलाम की उन्हें ज़्यारत हुई। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेहर अली, गुलाम कादियानी हिंदुस्तान में बैठ के मेरी अहादीस को तावील की कैंची से काट रहा है और तुम यहाँ बैठे हो, जाओ और उसके फितने का मुआकबा करो, उसका रद्द करो। फिर ताजदारे गोलड़ा, पीर से और यहाँ आकर, पाकिस्तान आकर, हिंदुस्तान आकर
मिर्जा कादियानी का खूब जो है ना मक्कू टिपा था इन्होंने। अब मिर्जा कादियानी यहाँ पे बकबक ये कर रहा है कि बनी फातिमा के जैसे अहदीस में मौजूद है कि इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम जो आएंगे वो हजरत फातिमा तो जहरा रजी अल्लाह तआला अन्हा की नस्ल से होंगे। कहता है कि ये जो जितनी भी हदीसें हैं तमाम मौजू और बेअसर है, मौजू हदीस वो जो सिरे से ही मौजूद ना हो, झूठी मनगढ़। अच्छा, सिर्फ यहाँ इसी बात पे इक्तिफा नहीं किया, आगे मिर्जा कादियानी अपनी किताब रूहानी खजाइन जिल्द 13 सफा नंबर 347 पर लिखता है कि मैं ऐसी हदीसों को सही नहीं समझता और महज ज़खीरा मौजूआत जानता हूँ। मतलब ये कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर से मुतल्लिक जितनी अहादीस हैं उनके मुतल्लिक बकबक ये कर रहा है कि मैं तो उन्हें ठीक नहीं समझता और उन्हें मौजूआत का ज़खीरा के ये तमाम मौजू अहादीस हैं ये जानता हूँ। अच्छा, सिर्फ यही नहीं, आगे देखें रूहानी खज़ाइन जिल्द 21 सफा नंबर 356 पर मिर्ज़ा कादियानी लिखता है, समीमा बराई ने ये हिस्सा पंजम है, ये मिर्ज़ा कादियानी लिखता है कि मैं अभी कहता हूँ कि मेहदी माऊद के बारे में जिस कदर हदीसें हैं तमाम मजरूह और मखदूश हैं और एक भी उनमें सही नहीं। ये उल्लू के पट्टे को क्या पता हो कि मजरूह और मखदूश अहादीस कौन सी होती हैं। सही अहादीस को मजरूह कह रहा है, सही हदीसों को ज़ईफ कह रहा है, सही अहादीस को मौजू कह रहा है। यार ये कैसा लानती बंदा था। और सेम ऐसा जवेद गांधी जो मिर्ज़ा कादियानी के अकायद की तरवीज कर रहा है, इशाद कर रहा है, उन्हें फ़रोग दे रहा है, बस चेहरा अपना दिखा रहा है। ये देख लें, जवेद गांधी की किताब है मिज़ान, इसका सफ़र नंबर 178 है। अब देखें ये जवेद गांधी क्या कह रहा है। जवेद गांधी कहता है कि किसी मेहंदी मौत के इंतजार की जरूरत नहीं। और भाई क्यों जरूरत नहीं, तुम्हें जरूरत नहीं, तुम अपना मुंह बंद करो, बकवास बंद करो, दीन नहीं पता ना बयान करो, ऐसे ही मामे खा और बीच में फन्ने खा बनते हो। जब आका अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि कुर्बे कियामत इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम का जहूर होगा और इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम हसनी हुसैनी सैयद होंगे, फातिमी सैयद होंगे, नाम उनका मोहम्मद होगा, उनके वालिद मुहतरम का नाम अब्दुल्ला होगा, उनका जहूर होगा, तो आप फरमा रहे होंगे वक्त के 40 अब्दाल उन्हें पहचानेंगे। तुम अजीब चवल किस्म के लोग हो, अजीब व गरीब, नए फलसफे, नई हुज्जतें, नए हीले पेश करते हो। सेम ये वही मिर्जा कादियानी की तर्ज पे खड़ा फितर है उल्लू का पठा। ये सिर्फ एक मिनट, बाकी आगे जवेद गांधी की कुछ वीडियोज हैं वो शेयर करनी है। इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के जहूर के इनकार पर, इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के जहूर के इनकार पर जवेद गांधी की कुछ वीडियोस हैं, वो अब मैं आपसे शेयर करता हूँ, वो भी ज़रा गौर से सुनिएगा। सिर्फ तहरीरों में नहीं, इसकी तकरीर में भी वैसी ही खबासत मिलती है। अच्छा यार, ये स्क्रीन आप तक ये शेयर होगी, ये जवेद गांधी साहब बैठे हुए हैं, सुन लें जिन्हें, ये लें। किसी मेहंदी का कोई जिक्र कुरान में मौजूद नहीं, कुरान मजीद बिल्कुल खाली है, और किसी सही रवायत के अंदर भी इसका कोई जिक्र नहीं। कहता है किसी मेहंदी का कुरान में जिक्र मौजूद नहीं। अच्छा चलो, मान लिया कुरान पाक में जिक्र नहीं, आगे सुने। कोई जिक्र कुरान में मौजूद नहीं, कुरान मजीद इससे बिल्कुल खाली है, और किसी सही रवायत के अंदर भी इसका कोई जिक्र नहीं। इतना उल्लू का पट्टा है, बकबक ये कर रहा है कि किसी सही रवायत के अंदर इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद नहीं है। यकीन करें इसे, इसको और इसके चेले चमटों को मैं चैलेंज करता हूँ, उल्लू के पट्टों को सामने हमारे आके बैठो, फिर तुम्हें हम साथ भी गोभी को जूतियाँ मारे, साथ वो अहादीस मुबारका दिखाएं कि जो सही अहादीस हैं और इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर का जिक्र उनमें मौजूद है। आगे इसकी एक और बकबक, एक और सुने, ये भी इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के फलसफे को और उनके जोर को एक अफसाना, एक कहानी, एक इमेजिनरी स्टोरी कहता है उल्लू का पट्टा। और मैं ये कहता हूँ कि इस अफसाने का जो नतीजा निकला है वो ये है कि मुसलमानों के कवाब उजमिल हुए हैं, और बजाय इसके जो अपनी जिम्मेदारियों को खुद समझे, उनमें से हर एक मुंतजर है हमको क्या करना है, इमाम मेहदी आएंगे तो खुद ही आगे अमरीका की कोपों में कीड़े डाल दें। तो ये मैं एक अफसाना है, इसकी कोई हकीकत इसके साथ। आप अगर एक तो यह है कि आदमी को इस तरह की चीज़ों से दिलचस्पी हो तो फिर तो उसके लिए चीज़ें बड़ी अहमियत की होती हैं, लेकिन अगर वो सच्चा तालिबे इल्म हो और तहकीक का नुक्ता नजर रखता हो तो वो चंद मिनट में समझ लेता है कि ये बिल्कुल एक कहानी।
चलो नया शोशा छोड़ दिए सुल्लू के पट्टे ने। अब देख ले इस वीडियो में कहता है, कहता है, और मैं ये कहता हूं कि इस अफसाने का जो नतीजा निकला, मतलब ये कि इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर अफसाना है। और जा यार, तो उल्लू का पट्टा ऐसे बक बक कर रहा है। कहता है इस अफसाने का जो नतीजा निकला है वो ये है कि लोगों के कुआ जो है वो मुजमिल हुए हैं, और बजाय इसके कि वो अपनी जिम्मेदारियों को खुद समझे, उनमें से हर एक मुंतजर है कि हमको क्या करना है। इमाम मेहंदी आएंगे वो खुद ही करेंगे। भाई कौन इस तरह कर रहा है कि इमाम मेहंदी आएंगे खुद ही करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अहकाके हक और अबताले बातिल की जंग जारी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन साहिबान को, जिन हजरात को दीन के दिफा के लिए और कुफर की सरकूबी के लिए चुना हुआ है, वो अपनी जिम्मेदारी अंजाम दे रहे हैं। आगे कहता है इमाम मेहंदी आएंगे तो वो खुद ही अमरीका की तोपों में कीड़े डालेंगे, ये महज एक अफसाना है, इसकी कोई हकीकत नहीं। यार कैसे ही जाहिल बंदा है, अगर ये सब ये इन चीज़ों पे सब सर बेस कर रही होती है, जो कह रही है इसकी बातें ठीक होती, तो आज जो अफगान तालिबान ने अफगानिस्तान को फतह किया, अमेरिका की वहां से जो दौड़े लगवा दी हैं, वो भी हाथ पे हाथ धरे मुंतजर फरदा होते, वो भी कहते इमाम मेहंदी आएंगे वही करेंगे। यार कैसे जाहिल बंदा नहीं। एक दफा दोबारा इसकी वीडियो सुने ताकि आपको बखूबी यकीन हो जाए कि ये बात क्या रहा है। और मैं ये कहता हेलो, मेरी आवाज आ रही है? यार कोई साथी बताए मेरी आवाज आ रही है? हेलो, हेलो यार मेरी आवाज आ रही है? कोई साथी बताइएगा। भाईजान कोई कमेंट करके बताएं मेरी आवाज आ रही है। अच्छा जजाकल्ला, फिर वो शायद कोई इंटरनेट का इशू है जिसकी वजह से वो वीडियो नहीं चली, लेकिन मैं दोबारा फिर ट्राई करता हूँ। हाँ आ रही है आवाज अहमद रजा भाई, आ रही है जी। जजाकल्ला, एक मिनट यार, पता नहीं क्या तकलीफ हो गई है, वो वीडियो नहीं चल रही, इंटरनेट का शायद कोई मसला बन गया। बहरहाल अच्छा, ये चीजें अभी तक हमने कवर की है। एक ये कि ईसा अलैहिस्सलाम का जिंदा उठाए जाने का जो अकीदा है उस पे कादियानी और गामदी एक स्टेज पर है। दूसरा ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल का जो अकीदा है कि जिंदा नाजिल होंगे आसमानों से कुर्बे क़यामत, कादियानी और गामदी उस पे भी एक स्टेज पे हैं और एक बोली बोल रहे हैं। तीसरी बात जो थी वो ये थी कि इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम के जो ज़हूर का अकीदा है कि कुर्बे क़यामत इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम जाहिर होंगे, कादियानियों का और जवेद गामदी का ये मौकफ है कि ये ज़ईफ़ अहादीस है, ये मौजू और मन गढ़त अहादीस है। यार कैसे उल्लू के पट्टे हैं, इन्हें क्या पता है इनकी जाने बला कि सही हदीस कौन सी होती है, ज़ईफ़ कौन सी होती है, ये मुँह उठा के जो मर्जी बक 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 करी जाते हैं। अच्छा तीस, अब आगे जो हमारा आने लगी है बात वो ये है कि इनकार जहाद के इनकारे जिहाद पर भी के जिहाद करना जो है हराम है, जिहाद बंद है, जिहाद करने की अब कोई ज़रूरत नहीं, इस पे भी कादियानी और गांधी सेम एक स्टेज पे है। आए आपको चंद हवाला जात दिखाते हैं। हाँ ये सबसे पहले कादियानी का देख लो, ये मिर्जा कादियानी की लिखी गई किताब रूहानी खजाइन जिल्द है 16 नंबर है 28। मिर्जा कादियानी कहता है आज से इंसानी जिहाद जो तलवार से किया जाता था खुदा के हुक्म के साथ बंद किया गया है। मिर्जा कादियानी कह रहा है जो जिहाद किताल बिसैफ था, जिहाद बिसैफ था, वह बंद कर दिया गया। क्यों बंद कर दिया, उसकी वजह मैं बता देता हूँ, आपको कई जगह पे कादियानी लिटरेचर में मिल जाएगी, क्योंकि वो मौजू कलाम ही है, ज़िमनन है, इसलिए उस पर सरसरी गुफ्तगु करके मैं आगे बढ़ूंगा। क्योंकि अगर मिर्जा कादियानी जिहाद में सैफ की इजाज़त देता तो सबसे पहले शरीयत की रूह से इसका सर तन से जुदा होना था।
इस खंजीर ने, इस जलील ने, रजील ने, कमीने ने, बेगैरत ने अपने आप को बचाने के लिए, अपने गंदे अकायद की तरवीजो इशात के लिए बरतानवी साम्राज्य की इताअत में जो बकना चाहा, जो इस्लाम के खिलाफ बकवास करनी चाहिए कि, और आका अलैहिस्सलाम की उस हदीस मुबारका का मिसदाक बना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफहूम हदीस पाक का है कि जब इंसान बेशर्म हो जाए, बेहया, बेगैरत हो जाए तो फसना माशिकता फिर जो चाहे करे। अच्छा आगे देखें, इनकार जिहाद से मुतल्लिक क्या लिखता है, कहता है रूहानी खदाई जिल्द 17 सफा नंबर 77 पे लिखता है मिर्जा कादियानी, कहता है अब छोड़ दो जिहाद का ऐ दोस्तों ख्याल, दीन के लिए हराम है अब जंग और किताल। के जिहाद का जो तुम ख्याल कर रहे हो ना, ये छोड़ दो बेटा, ये छोड़ दो, दीन में हराम है, किताल हराम है, जिहाद हराम है। इसी तरह रूहानी खदाइन जिल नंबर 16 सफा नंबर 28 और 29 पे लिखता है सो अब मेरे जहूर के बाद तलवार का कोई जिहाद नहीं। कैसा यार, ये उल्लू का पट है। हमारी शरीयत, हमारा कुरान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस ये कह रही है कि कुफार के खिलाफ जिहाद करो, कुफार के खिलाफ अलम जिहाद बुलंद करो, अहकाक के हक और अबताल बातिल की जंग में हक का साथ दो। ये कह रहा है कि अब जिहाद की कोई ज़रूरत ही नहीं, तलवार के जिहाद की कोई ज़रूरत नहीं। आगे लिखता है रूहानी खदाइन जल्द 16 सफ़ा नंबर 17 मिर्ज़ा कादियानी लिखता है अब से ज़मीनी जिहाद बंद किए गए और लड़ाइयों का खात्मा हो गया, आज से दीन के लिए लड़ना हराम किया गया। यार कैसा जाहिल बंदा है, कह रहा है जिहाद हराम, लड़ना दीन के लिए हराम, तो क्या करें, चूड़ियाँ पहन के बैठ जाए उल्लू के पट्ठे, खुद तो तू खुसरा था, खुद तो तू कभी औरत बनता था, कभी मर्द बनता था, कभी प्रेग्नेंट होता था तो कभी और तेरे मामला तो थे, तू तो जलील इंसान था उल्लू का पट्ठा। और मिर्जा कादियानी तो जो जाहिल था ही, जो गंवार उजड था ही, जवेद गांधी भी सेम उसी डगर पर चल रहा है। ये का लिबरल ऐसा जलील, ऐसा रजील, ऐसा कमीना, ऐसा खन्नास आदमी है, सेम कादियानी कायद को कॉपी पेस्ट करता है। अच्छा ये देख ले जिहाद के, जिहाद और कताल का इसने एक पूरा बाब बांधा है, ठीक है, और ये इसकी किताब है मकामात सफा नंबर 260 पे जिहाद और कताल के नाम पे इसने, जवेद गामदी ने पूरा बाब बांधा और क्या लिखता है, एक कुफर के खिलाफ जंग, दूसरे पहली सूरत का ताल्लुक शरीयत से नहीं है, मतलब ये कुफर के खिलाफ तो पहले ये कह रहा है कि इसकी दो सूरतें कुरान में बयान हुई हैं कि अल्लाह की राह में किताल फी सबीलिल्लाह करने की जो दो सूरतें कुरान में बयान हुई हैं उसमें एक ये है कि कुफर के खिलाफ जंग, दूसरा ये है कि जुल्म के खिलाफ जंग। अब ये कह रहा है कि जो पहली सूरत है ना कि कुफर के खिलाफ जंग, इसका शरीयत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। उल्लू के पट्ठे, अगर कुरान में बयान हुई है तो शरीयत से क्यों नहीं इसका ताल्लुक है, जाहिल इंसान, सलील इंसान। अच्छा ये एक हवाला ये इसका था और बाकी इसकी ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, वो मैं आपको सुनाता हूँ, सिर्फ एक मिनट इंतजार फरमाइएगा। अच्छा ये हवाला हमने देख लिया था, अगला वाला भाई जान माइक अपना म्यूट करें जरा प्लीज। अच्छा ये भी मकामात सफा नंबर 261 पे जवेद गांधी लिखता है कि चुनाचे लोगों के खिलाफ महज उनके कुफर की वजह से जंग और इसके नतीजे में मफ्तूहीन को कत्ल करने या उन पर जजिया आयद करके उन्हें महकूम और जेरे दस्त बना कर रखने का आप और आपके सियाबा के दुनिया से रुख हो जाने के बाद हमेशा के लिए खत्म हो गया, क़यामत तक कोई शख्स अब ना दुनिया की किसी कौम पर
इस मकसद से हमला कर सकता है और न किसी मफतूह को महकूम बनाकर उस पर जजिया आयद करने की जिसारत कर सकता है। और इस जाहिल इंसान को बताना चाहिए कि जो जो दीन है, दीन इस्लाम है, ये क़यामत तक रहने वाला दीन है। जो कुरान है ये किताब हिदायत है, हिदायत ये मोमिनीन मुत्तकीन के लिए हिदायत है, ठीक है। और ये कुरान क़यामत तक रहने वाला है और इसके अहकाम भी क़यामत तक रहने वाले हैं। लेकिन ये कैसा जाहिल है, कहता है कि जो किताल अल्लाह की राह में लड़ने का जो हुक्म था, कुफार के खिलाफ जंग करने का जो हुक्म था, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर तक था। ये हुक्म सिर्फ सहाबा के दौर तक था, अब ये खत्म हो गया है। अब ये कोई जिसारत ना करे किसी काफिर के खिलाफ जाना, क्यों ताड़े प्यो लगे ने, तुम लोग अंग्रेज की गोरे की गोदों में बैठ के इत्तदादी अपने फितने को खूब अरूज दे रहे हो और सिर्फ उन्हें डिफेंड करने के लिए बक बक कर रहे हो इस्लाम के खिलाफ। कोई शर्म कोई है या नहीं? क्या मरना नहीं है? क्या कब्र में आका अलैहिस्सलाम ने नहीं आना? क्या आका अलैहिस्सलाम का सामना नहीं होगा? फिर क्या वहां अपनी जुबान चलाओगे? उल्लू के पट्टे जो दिल में आता है इस्लाम के खिलाफ बक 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 बक। और ये जवेद गामगी और इंजीनियर मिर्जा जूनियर, ये दोनों फितने सेम कादियानियत की तर्ज पे चल रहे हैं। इनके तमाम अकायद, इनके तमाम दावाजात, इनके टारगेट्स, इनकी अचीवमेंट्स सेम मिर्जा कादियानी और कादियानियों वाली हैं। बस ये है कि खिलाड़ी नया आ गया लेकिन खेल वही पुराना चल रहा है। अच्छा, ये आगे एक और टॉपिक जो हमने जिसपे कादियानी अकीदे में और जवेद गामदी के अकीदे में मुमासलत आपको बतानी थी, वो ये था जिस्मानी मिराज का इनकार। अब ये भी अकीदा ऐसा है कि जिसपे कादियानी भी और जवेद गामदी वाले दोनों ही एक ही स्टेज पर खड़े हैं। कादियानी भी यही कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मिराज हुई वो जिस्मानी नहीं थी बल्कि वो एक ख्वाब था। जवेद गामदी भी आज यही बक बक कर रहे हैं। आए नहीं यकीन तो आपको मैं हवाला दिखा देता हूँ, हवाला आपके सामने मौजूद है, फैसला आपने करना है। ये देखे मिर्जा कादियानी क्या बक बक करता है। रूहानी खजाइन जिल्द 3 है सफा नंबर 126। मिर्जा कादियानी कहता है सैरे मिराज उस जिसमे कसीफ के साथ नहीं था बल्कि वो निहायत आला दर्जे का कशफ था जिसको दर हकीकत बिदारी कहना चाहिए। उल्लू का पट्टा मेरे अकल सलाम की मेराज को एक कशफ कह रहा है, एक ख्वाब कह रहा है, कहता वो इस जिसम के साथ ना वो एक आला दर्जे का एक वो समझ लो ख्वाब था। अब देख लें जवेद गामदी आज का जो फितना वो भी सेम यही बात कर रहा है। किताब जवेद गामदी की है, अल मिजान किताब है, सफा नंबर 127 है। जवेद गामदी लिखता है कि बैतुल हरम से मस्जिद अक्सा तक के सफर की जिस रोया का जिक्र कुरान में हुआ है, ठीक है, वो कुरान पाक की आयत भी नीचे लिख दिया जिसमें सिदरतुल मुंतहा और आगे जिक्र है, कहता है कि वो इसकी मिसाल है इस तरह के वो उस इसी की मिसाल है इस तरह के मुशाहिदात खुली आंखों से भी हो जाते हैं। मतलब खुली आंखों से देखे उस कशफ और बंद आंखों से देखे ख्वाब को मेरे अकाल इस्लाम की मिराज को उसके साथ तबीर कर रही हूँ, उसके साथ कंपेयर कर रहे हो। यार कैसे उल्लू के पट्टे हो? और यार तुम लोगों के अगर ख्वाब जो हैं वो गंदे गलीज नजस नापाक कुफर वाले होते हैं, तुम लोगों के जो कशफ जो होता है और जो तुम लोग देख के जो तुम हालत बेदारी में गुमान करते हो वो गलाजत से भरा होता है, तो यार इसको आका अलैहिस्सलाम के उस सफर मेराज उस सफर जो आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार हुआ मुलाकात हुई माइयत तक उसके साथ तो ना कंपेयर करो। कैसे उल्लू के पट्टे लोग हैं। और यहाँ पर मकसद इनके इन अकायद की तरदीद नहीं, इनके इन अकायद की तरदीद के लिए अलग प्रोग्राम होंगे। फिलहाल आपको ये बताया जा रहा है कि ये वो अकायद हैं जिन पे कादियानी भी और गामदी भी एक ही स्टेज में है। इसी तरह हमने प्रोग्राम के शुरू में आपको बताया था कि एक्ट 1974 और ऑर्डिनेंस 1984 की मुखालफत करते हैं। मतलब ये कि 7 सितंबर 1974 को पाकिस्तान की नेशनल असेंबली ने
एक्ट 1974 की रूह से कादियानियों और लोरियों को गैर मुस्लिम अकलियत करार दिया था। कादियानियों ने ताहाल इस आईनी फैसले को तस्लीम नहीं किया। फिर ये कहते हैं कि हमें पाकिस्तान में हमारे हकूक नहीं मिलते, तुम पाकिस्तान के कानून को उल्लू के पट्ठों तस्लीम करो तो तुम्हें हकूक मिले ना, तस्लीम तो तुम करते नहीं हो। अच्छा, अभी तक इन्होंने तस्लीम नहीं किया और अपने मगरबी आकाओं के जरिए इस फैसले को तब्दील करने के लिए दबाव डलवा रहे हैं। आप देख ले साबिका हालात जो रहे, कितनी दफा इस कानून को तब्दील करने की कोशिश की गई, लेकिन अल्लाह ग़रीक़े रहमत करे और दर्जात बुलंद करे अमीरुल मुजाहिदीन हज़रत अल्लामा मौलाना शेखुल हदीस हातिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह को, कि जो वो बंदा टांगों से मासूर बंदा, उसने दिन रात अपनी किसी चीज़ की परवाह नहीं की, अपनी ज़िंदगी दाव पे लगा दी, लेकिन कानून ख़त्म नबूवत में तब्दीली नहीं होने दी। अल्लाह ने ग़रीक़े रहमत फरमाई। अच्छा, और ख़ुद भी उसकी मुखालफत में मुसलसल लगे हुए। अब जवेद गांधी भी ताहाल इस आईनी फैसले को तस्लीम ही नहीं कर रहा। जवेद गांधी भी कहता है मैं इस आईनी इस कानून को मानते ही नहीं हूँ, और वो भी कादियानियों की तरह इसके खिलाफ मुसलसल लॉबिंग कर रहा है। आए मैं पहले आपको एक क्लिप दिखाता हूँ, वो देख लें। बेचारे जिनका ये आप मुकदमा बयान कर रहे हैं, तनहा अगर तो मुजरिम करार देना है तो मैं इससे करार देता हूं, और अगर सबको करार देना है तो फिर ये सबको। ये आवाज आई थी अभी आपको मैंने जो शेयर किया वीडियो। जी हाँ, आवाज आई थी। जी आई आवाज। मैं दोबारा प्ले करता हूँ और फिर मैं बताता हूँ क्या कह रहे हैं। बेचारे जिनका ये मुकदमा बयान कर रहे हैं, तनहा अगर तो मुजरिम करार देना है तो मैं इससे करार देता हूं, और अगर सबको करार देना है तो मैं इसे बरात जाहिर करता हूँ, और अगर सबको करार देना है तो फिर इन सब करार दे। अब इन सबसे मुराद पता क्या है? इन सबसे मुराद हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह ने हैं, हजरत इब्ने अरबी रहमतुल्लाह ने हैं, और वर्दी रहमतुल्लाह अलैह हैं, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह हैं, हज़रत मुजद्दद अल फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह हैं। कहता है ये उल्लू का पट्ठा कि इनको भी तुम ख़त्मे नबूवत का बागी और करार दो और इन पे भी कानूनी तौर पे गिरफ्त करो। यार कैसा जलील इंसान है। सेम वही काम जो मिर्ज़ा जूनियर कर रहा है वही ये उल्लू का पट्ठा कर रहा है। सेम ये जो है जिद्दत पसंद दो इन दोनों को फॉलो कर रहे हैं और अपनी आखिरत तबाह कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं। अच्छा, आगे जो हमने अब बात करनी है वो आखिरी जो हमारा टॉपिक है जिसके अंदर इन दोनों की मुमासलत इंशाल्लाह हम साबित करेंगे, वो है तौहीन रिसालत की सजा की मुखालफत। एक तो कानून को तो नहीं मानते, कानून वो ये था कि कादियानी काफिर है उसको तो मानते ही नहीं, लेकिन जो 295 सी कानून में तौहीन रिसालत की सजा जिसके अंदर मुय्यन की गई है उसकी भी मुखालफत करते हैं। कानून की दफा 295 सी में तौहीन रिसालत की सजाए मौत की खिलाफ के खिलाफ कादियानी लॉबी और जवेद गांधी सरगर्म है और इस शिक के खिलाफ राय आमा को हमवार करने के लिए लॉबिंग कर रहे हैं। अब इसके अंदर मैं आपको जवेद गांधी के कुछ हवाला जात इसकी किताबों से दिखाऊंगा और कुछ इसके वीडियो क्लिप सुनाऊंगा और उसके बाद हम इख्तितामिया इसके ऊपर तबसरा करके आप हजरात की कॉल्स की तरफ आएंगे। कादियानियों का तो आपको पता है कि ये कतन इस कानून को नहीं मानते क्योंकि उनकी माँ मर जाती है, ये कंजर लोग गुस्ताख हैं आका अलैहि सलाम के, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख हैं, इसलिए तो इन्हें रिसालत का कानून जो है जिसके अंदर कत्ल की सजा है उसे मानते हैं। पता है कि अगर हम मानेंगे तो हम फंस जाएंगे, हमें फट्टे पे चढ़ाया जाएगा। चले आए मैं आपको अब ये दिखाता हूँ कि जवेद गांधी इस तौहीन रिसालत के कानून के बारे में क्या बकबक करता है। और मैं ये पास आ गया, ये जवेद गांधी की किताब है, मकामात नाम है, 328 पेज नंबर है। जवेद गांधी ने टॉपिक बनाया तौहीन रिसालत की सजा, लिखता है तौहीन रिसालत की सजा का जो कानून रियासत पाकिस्तान में नाफिज है उसका कोई माखज कुरान और हदीस में तलाश नहीं किया जा सकता। किधर लंडे का लिबरल मेरे सामने होता ना, अल्लाह की कसम इसे मैं साबित करता कुरान से और हदीस से,
कि जो मेरे आका अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करे उसे तोबा का भी मौका नहीं देना, उसे कत्ल करना है, उसका सर तन से जुदा करना है, चाहे वो काबे के साथ लिपट जाए, चाहे काबे के गुलाफ के साथ लिपट जाए, काबे की दीवार के साथ लिपट जाए, सबको माफी का हुक्म, उसे माफी का हुक्म नहीं अगर उसने आका अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की। लेकिन ये देख ले कितने जलील लोग हैं, कितने खबीस लोग हैं, खुदारा अपनी आल औलाद को, अपनी नौजवान नस्ल को, अपने अजीज व अकरीबा को इनसे बचाएं, उनके दिलों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करें, आका अलैहिस्सलाम से उल्फत पैदा करें, आका अलैहिस्सलाम की उन्हें सीरत पढ़ाएं, उन्हें सहाबा इकराम के वाकियात बताया करें कि हजरात सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे मोहब्बत करते थे, ताकि उनके भी ईमान में, उनके जज्बा ईमान में इजाफा हो, ताकि वो ऐसे कण टूटे मोछे लफंगे लोगों की बातों में ना आए, ताकि वो एक कोट पहनना टाई देख के रेबैन की ऐनक गाये बंदर को देखकर उसकी बातें ना माने, वो कहे कि उल्लू के पट्ठे तो जो मर्जी बक बक कर ले, लेकिन अगर तू मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर बक बक करेगा तो तेरी बक बक हम कतन नहीं सुनेंगे। खुदारा अपनी आल औलाद को, अपने बच्चों को आका अलैहिस्सलाम की सीरत पढ़ाएं, सहाबा इकराम की सीरत पढ़ाएं। अब ये देख ले एक और हवाला, मुकामात सफा नंबर 331, जवेद गांधी की किताब है, कहता है कि मौजूदा कानून कुरान के भी खिलाफ है, हदीस के भी खिलाफ है, और फुकहाए अहनाफ की राय के भी खिलाफ, इसे लाजमन तब्दील होना चाहिए। और फिर ये देखें यहां तक ये महदूद नहीं। अब मैं आपको इसके क्लिप्स दिखाता हूँ जहां पे ये जो ये कानून खत्म नबूवत है उसकी मुखालफत कर रहे, वो क्लिप्स आप देखें। बिल्कुल बेसलेस, बिल्कुल बेबुनियाद कानून है। बंदा तेरे मुंह पर रैप्टे कराए, उल्लू दिया पठिया, बुड्ढा हो गया, कब्रा ने डिजाइन पसंद कर, तू इतने वक्री ड्रामेबाजी लाई है। चले सुने इसकी बात। ये बिल्कुल बेसलेस, बिल्कुल बेबुनियाद कानून है, और पाकिस्तान में इस कानून की वजह से बड़े जुल्म का इर्तकाब किया गया। और केड़े जुल्म का इर्तकाब किया गया? तुम्हारी बाजी आसिया पाकिस्तान से भाग गई है, अभी इस जुल्म का इर्तकाब किया गया, बेगैरत और जलील इंसान। इसकी कोई मजहबी बुनियाद ये देख ले, आगे से तालियां लोग बजा रहे हैं, उसे दाद दे रहे हैं। अगर आज हम अपने बच्चों को, आज हम अपने नौजवानों को, आज हम अपने छोटों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नहीं समझाएंगे, नहीं पढ़ाएंगे, सहाबा इकराम के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इश्क व मोहब्बत के वाकयात नहीं पढ़ाएंगे, तो कल को हमारी औलादें भी लोफर लफंगों के सामने बैठ के इनकी बातों पे दाद देंगी, तालियां बजाएंगी। हदीस फिका सब के बिल्कुल खिलाफ है, कोई मामूली दर्जे की चीज भी ऐसी मौजूद नहीं है कि जिस कानून, इस कानून की बुनियाद में पेश की जा सके। कहीं तो हमारे सामने होता ना, फिर तुझे हम बताते कि मामूली दर्जे की दलील है कि कवि दर्जे की दलील है, उल्लू का पठा। अब ये देखिए ना, उसे रिसालत के कानून को बिला दलील ये क्या बकवास कर रहे हैं। लेकिन ये कि अगर ये ख्याल है कि कुरान ने कोई हुक्म दिया है या हदीस में कोई हुक्म है, हर चीज में, मैं ये कहता हूँ फिका में भी, हाँ, कि ना 295 सी का जो कानून है कि अगर कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करे तो उसे सजाए मौत दी जाए, उसे कत्ल कर दिया जाए, उसे वासिले जहन्नम कर दिया जाए, कहता है ना ये हुक्म कुरान में है ना हदीस में, बल्कि फिका की किसी किताब में नहीं है। अब यहाँ से इसकी जहालत का अंदाजा कर ले कि ये इल्मी यतीम है, इसने कुछ पढ़ा हो तो इसे पता हो कि कुरान में अल्लाह क्या फरमाता है, हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, और फिका में फुकहा क्या फरमाते हैं, फिका की कुतुब में। अफसोसनाक बात है, इस कानून की बुनियाद ना कुरान में है, ना हदीस में है, ना फिक्र इस्लामी में है। जाहिल जाहिल जलील इंसान, बगैरत इंसान। ये थी वो चीजें जो कादियानियत और गामदियत में मुमासिलियत रखती थी, जो इनमें कॉमन थी, इनके टारगेट्स, वो अब आपको हमने बता दिए। अब बात यह है कि नया जाल लाया पुराना खिलाड़ी, वही बात है कि जो अहले इल्म दानिश गामदी असलूब तहरीर व तकरीर से वाकिफ है उन पर मख्फी नहीं है कि जवेद गामदी ने जिस अकीदा और अमल की बाबत शकूक व शुबात फैलाने होते हैं
उसके आगाज़ बयान में वो इस्लामी मौक़िफ़ को इस कुव्वत से बयान करता है कि हर कारी, हर पढ़ने वाला, हर सुनने वाला महसूस करता है कि जावेद गांधी इस मौक़िफ़ पर पुख्ता यकीन रखता है, लेकिन उनको अपने सामीन को एतमाद में लेने के बाद वो उसकी मुख्तलिफ शिकें बनाएगा, उसमें एहतमालात पैदा करेगा, शकूक व शुबहात फैलाएगा और उस मौक़िफ़ का हुलिया ही बिगाड़ देता है। अकीदा ख़त्मे नबूवत के साथ भी यही तर्ज अमल है कि एक तरफ वो ख़त्मे नबूवत पर ईमान का दावा करता है, दूसरी तरफ मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को हज़रते सूफिया की ओट में छुपाने की नाकाम कोशिश करता है और मिर्ज़ा कादियानी के लिए और कादियानियों के लिए नरम गोशा पैदा करता है और कुरान और सुन्नत की तालीमात को और आईने पाकिस्तान के मुताबिक कादियानियों को काफिर समझते ही नहीं है। अब आज ये सारे प्रोग्राम में आठ उनवानात पर कादियानी और गांधी मुश्तरका अफकार और अहदाफ दोनों तबकों के असल हवालाजात की रोशनी में आपके सामने पेश किए हैं। अब अहले इल्म और दानिश हजरात जो हैं उनके लिए मुकाम गौर है, साहिबान ने अकल के लिए मुकाम गौर है कि दौरे हाजर में कादियानियत के इस्तमारी अहदाफ और मगरबी मकासद का अलमदार कौन है ये बताएं। आखिर में इस सारे प्रोग्राम का अगर खुलासा आपके सामने पेश करूं तो जो नताइज वाजते हैं इस सारी चीज़ों को सामने रखने से वो चंद नताइज है। नंबर एक कि उम्मा के मुतफिका मौक़िफ़ के बरक्स कादियानी और गांधियों के नज़दीक हयात ईसा अलैहिस्सलाम हो चुके हैं। दूसरी ये बात कि सही बुखारी और सही मुस्लिम की सही अहादीस शरीफा में क़ियामत से कबल ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल की सराहत है, जबकि कादियानी और गांधी दोनों इसके मुनकिर हैं। तीसरी चीज कि सही अहादीस के मुताबिक क़ियामत से कबल हजरत इमाम मेहंदी आएंगे, जबकि कादियानी और गांधी इसके भी मुनकिर हैं। नंबर चार, हजरत मेहंदी अलैहिस्सलाम की आमद की अहादीस सही है, जबकि कादियानी और गांधी इन्हें मौजू करार देते हैं। नंबर पाँच, कुरान करीम और अहादीस शरीफा में जिहाद का वाज़े हुक्म मौजूद है, जबकि कादियानी भी नहीं इसे मानते और गांधी भी नहीं मानते, दोनों इसके मुनकिर हैं। नंबर छः, अनो हदीस की रूह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी मेरा, जबकि कादियानी उल्लू के पट्टे नबी सल्लम की जिस्मानी मेराज को नहीं मानते और गांधी भी नहीं मानता। नंबर सात के पाकिस्तान के आइन में एक्ट 1974 खत्मे नबूवत और नामूसे रिसालत की शिकों को मिल्लत इस्लामिया मानती है, जबकि कादियानियों गांधी दोनों इन्हें नहीं मानते और इनके खिलाफ मुसलसल लॉबिंग कर रहे हैं। ये था आज का सारा प्रोग्राम, ये था हमारा आज का मुकदमा जो आपके गोश गुजार करना था। मेरी गुफ्तगू मुकम्मल हुई, अब मैं दोबारा लिंक शेयर कर रहा हूँ। आप साहिबान में से जो साहिब शामिल होना चाहें, आज के प्रोग्राम पर गुफ्तगू करना चाहें, अपने कमेंट पास करना चाहें, हमारे से इख्तिलाफ या इत्तिफाक करना चाहें, आपके पास खुला मौका और खुला टाइम है, आप तशरीफ़ लाएँ। लेकिन सिर्फ एक गुजारिश है कि दलील के साथ बात कीजिएगा, जिस तरह हम दलील के साथ बात करते रहे बिला दलील हमने कोई बात नहीं की, आपकी भी हम कोई बात बिला दलील नहीं सुनेंगे। ये उमर सुहेल साहब मौजूद हैं, उमर सुहेल साहब आप तीन आईडीज से मौजूद हैं इस टाइम, प्लीज़ दो को रिमूव कर दें, एक जिससे आपने इस टाइम बोलना है उसको आप यहाँ पे मौजूद रखें, बाकी दो को आप रिमूव कर दें और आपको मौका देता हूँ आप गुफ्तगू फरमाएँ। हेलो उमर सुहेल साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ गुफ्तगू कीजिएगा। लगता है उमर सुहेल साहब गलती से यहाँ पे आ गए हैं या कोई और मसला है। माइक अनम्यूट करके बोलें भाई जान, आपका माइक म्यूट है, अनम्यूट करके बोलें। चलें, अगर और कोई साथी शामिल होना चाहते हैं तो ये मैंने नीचे लिंक शेयर कर दिया है, इसको ओपन करके आप लाइव कॉल ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप आरा ली जाए और प्रोग्राम को एंड किया जाए। ठीक है,
क्या कोई साथी नहीं शामिल होना चाहते प्रोग्राम के इख्तिताम में? अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम हमसे राजी और हमसे अपनी रजा के मुताबिक दीन के काम लेता रहे और अहकाके हक और अबताले बातिल की जो जंग जारी है उसमें हमें बातिल के मुकाबले में हक के साथ कबूल फरमाए और हमसे खूब दीन की खिदमत ले आका अलैहिस्सलाम की खिदमत नबूवत की चौकीदारी, आका अलैहिस्सलाम की नमूस रिसालत के तहफ्फुज और सहाबा इकराम की इज्जत तो अजमत के दिफा की खूब राम के इख्तिताम में चंद अशआर जो ट्रिब्यूट में करूँगा तहरीक लबैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन कारकुनान ओहदेदारान और जिम्मेदारान को जो आका अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत नामूस रिसालत के लिए हर वक्त हाजिर रहते हैं, चाहे उन्हें गोलियां खानी पड़े या जेलों की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़े, एक कदम भी पीछे नहीं हटते। तो जब इनके इन तमाम हालात पर नजर दोहराई जाए तो ये खुद जरी और जिया ले, ये खुद दार माओं की गोदों के पाले, तेरे नाम पर सर कटा देने वाले, ये खत्म नबूवत का परचम संभाले, बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं। नहीं इनको परवाह कुछ बेशो कम की, नहीं रोक सकती है झिड़की न दम की, नहीं फिक्र है गोलियों की न बम की, कफन सर पे जाने खुदा के हवाले, बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं। चमकता है चेहरों पे क्या नूर ईमा, चमकता है चेहरों पे क्या नूर ईमा, खजल हो अगर देख ले माहितापा, लबों पर दरूद और पहलों में कुरआन, कमर पर है तेगे न कांधों पे बाले, बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं। न काम पे कदम ही न जी डगमगाए, बरसने लगी गोलियां मुस्कुराए, तेरे नाम लेकर लहू में नहाए, तेरे प्यार में यूं मरे मरने वाले, के तू लुत्फ की एक नजर उन पे डाले, बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं बढ़े जा रहे हैं। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।